ऐप्स के लिए रोज़ क्रंचेस मार रहे हो ना, गलती कर रहे हो। ऐप्स को विजिबल करने के लिए सबसे पहले अपनी डाइट ठीक करो, जैसे कि डेली लाइफ में जंक फूड, ऑयली फूड खाना बंद करो। उसकी जगह हाई प्रोटीन खाना शुरू करो, जैसे कि एग्स, चिकन, पनीर, वेजिटेबल्स। सिर्फ क्रंचेस मारने से आपके ऐप्स विजिबल नहीं होंगे। उसकी जगह ये 3 मूव्स ट्राई करो। ये तीनों मूव्स आपके कोर को टारगेट करती है। और हाँ, दिन का 500 कैलोरीज कम खाना शुरू करो। ये सिंपल कैलोरी डेफिसिएट आपके ऐप्स को जल्दी बाहर निकालेगी।